आज मैं बर्ड सेटअप पे गई थी। उन्होंने हमें काफी अच्छे बर्ड्स दिखाया। जैसे उन्होंने एक केज का पानी बदलने के लिए केज को ओपन किया तो हमने कुछ नोटिस किया। केज के ट्रे में कुछ था जो हिल रहा था। मैंने जल्दी से ट्रे को धीरे से निकाला और जब देखा तो ये बजीज का बेबी था। ये शायद अभी कुछ टाइम पहले ही बॉर्न हुआ है। ये बहुत ज्यादा आवाज भी निकाल रही थी। हमने बिना देर किए इस बेबी को उठाया और चेक किया कि नेस्ट बॉक्स में और बेबी तो नहीं है, लेकिन नेस्ट बॉक्स में कुछ एग थे। हम बिल्कुल भी नहीं समझ पा रहे हैं इस बेबी के साथ ऐसा क्यों हुआ। शायद इस बेबी को या तो